हेलो बच्चा पार्टी, मैं हूं प्रशांत और मैं अपने चैनल KGF क्लासेस में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो बच्चों आज देखो मैं फिर से आपके लिए एक नई चीज लेके आया हूं, ठीक है ना। ये देखो यहाँ ट्रेस करना है और यहाँ कलर करना है। तो पहले A फॉर एरोप्लेन, ये देख लो, इसे ट्रेस करना है और यहाँ पे ट्रेस भी करना है और कलर भी करना है, ठीक है। तो चलो हमारे पास कलर्स देख लेते हैं कौन कौन से हैं। देखो यहाँ पे ये व्हाइट कलर, ग्रीन कलर, रेड कलर, येलो कलर, ब्लैक कलर एंड ब्लू कलर। वेरी गुड। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। ये है हमारा अल्फाबेट A, ऑरेंज कलर A, येलो कलर डैश A, पिंक कलर A, E, R, O, P, L, A, N, E, एरोप्लेन। वेरी गुड। अब क्या है बच्चों, अब हमें करना है ट्रेस। क्या ट्रेस करना है हमें? प्लेन को। देखो बच्चों ट्रेस हो गया स्टार्ट, देख रहे हो। तो ये हो गया A फॉर एरोप्लेन। तो बच्चों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।